हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पहले आपको मैंने दिखाया था पहले भी और अभी। ये देखिए लेंटर डल रहा है और सभी मज़दूर लगे हुए हैं। गर्मी बहुत पड़ रही है। ये देखिए पाइपों की फिटिंग भी शुरू हो चुकी है, ऑलमोस्ट कंप्लीट होने पे आ गया है काम, पर अभी बहुत बचा भी हुआ है। पर लगे हुए हैं, दिन रात एक कर रखा है। और ये टॉयलेट सीट की फिटिंग, चलिए समय समय पर आपको दिखाता रहूँगा। बने रहिए मेरे चैनल के साथ। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।